जैसे ही ये लड़की बिस्तर लगाती है, इनके दोनों डॉग्स अपनी अपनी जगह आके लेट जाते हैं, मगर इनका तीसरा डॉग उन दोनों डॉग्स के बीच में आके लेट जाता है। अगले दिन ओनर ने बड़ा गद्दा बिछाया ताकि तीनों डॉग्स आराम से लेट सके। फिर भी ब्लैक वाला डॉग इन दोनों डॉग्स के बीच में आके लेट गया। परेशान होकर ओनर ने गद्दे अलग अलग कर दिए ताकि वो अपने अपने गद्दे पर लेटे, मगर फिर भी ब्लैक वाला डॉग उन्हीं दोनों डॉग्स के बीच में लेटना चाहता था। ओनर को पता चल गया कि ये ब्लैक डॉग अलग नहीं सोना चाहता है, क्योंकि बचपन से इसी तरह ये तीनों डॉग्स साथ में सोते हैं। अगर आपको डॉग्स पसंद हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें।